أقول وبالله التوفيق، الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وصلى الله على النبي المصطفى المختار وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اور اس دعا کو ہم جمع کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں کہ اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللہ کی توفیق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر مشتمل مختصر کتاب عمدۃ الاحکام کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں. کتاب کا مکمل نام ہے عمدۃ الاحکام من کلام خیر الانام علیہ الصلاۃ والسلام. خیر الانام سے مراد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے کہ تمام مخلوقات کے اندر جو سب سے افضل ترین ہستی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی بات کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں عمدۃ الاحکام کے اندر. تو آپ کے علم میں ہے کہ کوئی بھی مصنف جب کوئی کتاب تصنیف کرتا ہے تو اس کے شروع میں مقدمے کو ذکر کرتا ہے، جسے آپ پیش لفظ کہتے ہیں کتاب کے شروع کے اندر. تو اسی طرح اس کتاب کے شروع میں بھی مقدمے کو ذکر کیا گیا ہے. اس کتاب کے جو مصنف ہیں، حافظ عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ. کتاب کو شروع کرنے سے پہلے ہم کتاب کے مصنف کے بارے میں کچھ پڑھ لیتے ہیں. آپ ہجرت کے سالوں میں 541 ہجری کو پیدا ہوئے، 541 ہجری کو پیدا ہوئے، اور 600 ہجری میں آپ کی وفات ہوتی ہے. مطلب آپ کی کل عمر مبارک کتنی تھی؟ 59 ایئرز، 59 سال آپ کی عمر تھی. آپ بیت المقدس کے قریب نابلس نامی ایک شہر ہے، وہاں پر آپ کی پیدائش ہوئی. پھر بچپن کے اندر ہی آپ بیت المقدس سے منتقل ہو جاتے ہیں دمشق میں. پھر آپ دمشق کے اندر ہی اپنی تعلیمی زندگی کو شروع کرتے ہیں، پڑھنا شروع کرتے ہیں. پھر ایک وقت آتا ہے کہ امام صاحب پڑھنے کے لیے دمشق سے بغداد کا رخ کرتے ہیں. بغداد کے مشہور علماء فقہا سے علم حاصل کرنے کے بعد مصر جاتے ہیں. مصر سے علماء سے علم حاصل کرنے کے بعد پھر آپ اصبہان کی طرف جاتے ہیں. تو یہ سلف صالحین کا طریقہ کار تھا، محدثین فقہا کا طریقہ کار تھا، کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو لینے کے لیے اور دیگر جو اسلامی علوم و فنون تھے ان کو لینے کے لیے مختلف علاقوں کا، شہروں کا سفر کیا کرتے تھے. یہ بڑے مبارک سفر ہوا کرتے تھے. اور ایک عربی کا شاعر بھی انہی سفروں کے بارے میں کہتا ہے نا کہ تغرب عن الاوطان فی طلب العلا، اگر آپ بلندیاں چاہتے ہیں نا تو اپنے وطن سے دور چلے جائیے. وسافر ففی الاسفار خمس فوائدہ، اور سفر کیجئے کیونکہ سفر کرنے کے اندر آپ کو 5 فائدے حاصل ہوں گے. تغرب ہم، پریشانیاں دور ہوں گی. وقت سب معیشت، آپ کچھ اپنے لیے روزگار کما سکیں گے. و علم، علم حاصل کریں گے. و ادب، ادب سیکھیں گے. و صحبت ماجدی، اور اچھے اچھے لوگوں کی صحبت کو حاصل کر سکیں گے. تو سفروں کے اندر یہ 5 فوائد ہیں. سفروں کے اندر بولے شاعر کے مطابق یہ 5 فوائد ہیں. پریشانیاں کم ہوتی ہیں، آپ کمائی کر سکتے ہیں، علم حاصل کر سکتے ہیں،
और अदब हासिल कर सकते हैं और अच्छे लोगों की सोहबत को इख्तियार कर सकते हैं। तो हमारी इस किताब के मुसन्निफ हाफिज इमाम अब्दुल गनी अल मकदसी रहिमहुल्ला ने भी सफर किया, मुख्तलिफ इलाकों का सफर किया। दमिश्क के अंदर रहने की वजह से आप दमिश्की कहलवाए, लेकिन बगदाद, मिस्र, अस्बहान और दीगर जो उस वक्त के मशहूर जहां पर उलमा और फुकहा बैठा करते थे, वहां पर गए और उनसे जाकर इल्म हासिल किया। अब हाफिज अब्दुल गनी अल मकदसी रहिमहुल्लाह को आपके इल्म है कि 1 लाख से जायद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस उन्हें जुबानी याद थी, और इनके बारे में जो इनकी सीरत मुख्तलिफ किताबों में लिखी हुई है, ये कि अल्लाह के बड़े नेक इंसान थे। काना आबिदन जाहिदन वरियन मुत्तकियन, ये इबादत गुजार नेक इंसान थे, मुत्तकी थे। ये रात को अल्लाह के लिए कयाम में गुजारा करते और दिन को रोजे की हालत में गुजारा करते थे। और इनके बारे में आता है कि अपने वक्त की जव्वाद थे, अल्लाह की राह में बहुत खर्च करने वाले थे, और जो बेवा औरतें होती थीं, यतीम बच्चे होते थे, उनका खास ख्याल रखती और कुछ भी अपने पास जखीरा न रखते, बल्कि सब अल्लाह की राह में खर्च कर दिया करते थे। अल्लाह अकबर। तो देखिए, जिसकी किताब आप पढ़ने जा रहे हैं उसका तारुफ भी जरूरी है। कब पैदा हुए? 541 हिजरी में। कब फोत हुए? 600 हिजरी में। यानी आज से तकरीबन 800 साल कबल इमाम साहब का जमाना था। कितना वो बेहतरीन जमाना होगा इल्म को हासिल करने का, अदब को, फिका को और दीगर इस्लामी उलूम व फनून को हासिल करने का जमाना। तो इस किताब के जो लिखने वाले हैं, मतलब एक तो ये इमाम साहब है ना जिनकी अहदीस है। उस दौर में ऐसा होता था कि अक्सर जो उलमा फुकहा किताबें लिखा करते थे वो अपने तालबे इल्मों को लिखवाया करते थे। तो ये जो शुरू के अल्फाज आपको दिखाई दे रहे हैं ना, 4 लाइनें, ये उनके अल्फाज है जिन्होंने इस किताब को लिखा। और इमाम साहब ने अपनी किताब का आगाज किया जो सेकंड पैराग्राफ है इसे, अल्हम्दुलिल्लाह हिल मलिक इल जब्बार से। तो किताब की जो इमला करने वाले लिखने वाले थे उन्होंने शुरू में क्या किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह से इस किताब का आगाज किया। और याद रखिएगा, ये उलमाए किराम का तरीकाकार है कि वो अपनी किताबों का कलाम का आगाज बिस्मिल्लाह से करते हैं, अल्लाह के नाम से करते हैं, 2 वजूहात की बिना पर। नंबर 1, कुरान मजीद की इक्तिदा में, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी कुरान की सूरतों की इब्तिदा किससे की, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से, सिवाय सूरतुल तौबा या जिसका दूसरा नाम सूरतुल बरा है। और नंबर 2, इसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी इत्तिबा है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बादशाहों को खत वगैरह लिखा करते थे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस से इब्तिदा किया करते थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। और फिर बिस्मिल्लाह के बाद क्या जिक्र किया, सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिही, अल्लाह की रहमतें हो, अल्लाह की सलात हो हमारे सरदार, हमारे मौला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते ग्रामी, व अला आलिही, और आपकी आल पर दुरूद के साथ और क्या हो, व सल्लम तस्लीमा, और अल्लाह की बहुत सलामतियां हो। फिर इस किताब को लिखने वाले क्या कहते हैं, कौल शेख उल हाफिदू, फरमाया उस शख्सियत ने जो कि शेख हैं, हाफिद हैं, अल इमामु, इमाम हैं। ये तमाम जो इमाम अब्दुल गनी अल मकदसी रहिमहुल्लाह थे ना, बैतुल मकदस की निस्बत से अल मकदसी कहलाए, इमाम अब्दुल गनी के मुख्तलिफ अलकाबात हैं जो उस दौर की और बाद के आने वाले उलमा ने उनको दिए। बड़े प्यारे अलकाबात हैं, आप इन अलकाबात का तर्जमा सुनिए। शेख ने फरमाया अल हाफिज, जो के हाफिज हैं। तो याद रखिएगा,
मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में हाफिज उसको कहते हैं जिसे 1 लाख हदीस जुबानी याद होती थी। कहा जाता है ना इमाम बुखारी का ना हाफिजन, हाफिज थे। हमारे इस दौर के अंदर हाफिज से मुराद लिया जाता है कुरान मजीद को हिफ्ज करने वाला। कदीम जमाने में हाफिज से मुराद क्या होता था? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में से 1 लाख अहादीस जिसको जुबानी याद होती थी उसको कहा जाता था हाफिज। तो गोया के इन्हें भी क्या कहा गया? हाफिज अल इमाम, जो कि इमाम थे। हमारे दौर के अंदर इमाम कहते हैं जो मस्जिद के अंदर इमामत करवाने वाला होता है। पिछले अय्याम में जो इमाम का लफ्ज है वो उसके लिए इस्तेमाल होता था जो दीन के मामलात में इमामत का दर्जा रखता था, जिसकी तरफ लोग मसाइल को पूछने के लिए रुजू किया करते थे। अल आलिम, जो कि आलिम है, अल आमिलु, अमल करने वाले हैं, मुही सुन्ना, सुन्नत को जिंदा करने वाले हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को जिंदा करने वाले हैं, कामिउल बिदअ, बिदअत का कला कमा करने वाले हैं, बिदअत को खत्म करने वाले हैं, मिटाने वाले हैं, जमालुल हुफाज, जितने उस दौर के हुफाज थे ना अहदीस को याद करने वाले, आप उनकी जीनत थी, तकीयुद्दीन आपका ये लकब था तकीयुद्दीन, और आपकी कुनियत क्या थी? अबू मोहम्मद। याद रखिएगा कुनियत किसको कहते हैं? जैसे कोई अपने बेटे या बेटी की तरफ अपनी निस्बत करते हैं, मिसाल के तौर पर किसी के बेटे का नाम है अब्दुल्ला तो उसकी कुनियत क्या होगी? अबू अब्दुल्ला। और अगर कोई औरत है तो उनकी कुनियत क्या होगी? उम्मो अब्दुल्ला, उम्मो अब्दुल्ला। जैसे मेरे बेटे का नाम फौजान तो मेरी कुनियत अबू फौजान, ठीक है जी। तो ये कुनियत होती है जिसके साथ अबू या उम का लफ्ज लगता है। वालिद के लिए हो तो अबू और वालदा के लिए हो तो उम। और इमाम साहब का अपना नाम क्या था? अब्दुल गनी। उनके वालिद का नाम बिन अब्दुल वाहिद, अब्दुल वाहिद उनके वालिद का नाम था। बिन अली बिन सुरूर अल मकदसी रहमतुल्लाहि अलैहि व रिदवानुहु। अब देखिए किताब की असल इबारत शुरू हो रही है। तो इमाम साहब फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल मलिक अल जब्बार अल वाहिद अल कहार। अल्लाह की चार सिफात को लेकर आए। पहले अल्लाह का जो हकीकी नाम है लफ्ज अल्लाह वो लेकर आए अल्हम्दुलिल्लाह। तो गोया कि इमाम साहब ने भी अपनी किताब का आगाज किससे किया? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तारीफ से। इसके अंदर अल्लाह की किताब की इत्तिबा है, कुरान मजीद की इत्तिबा है, क्योंकि कुरान मजीद की इत्तिबा भी किससे होती है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से, अर रहमान रहीम। पहले अल्लाह का हकीकी नाम, फिर अल्लाह की सिफात, रब्बिल आलमीन अर रहमान रहीम। तो गोया के इमाम साहब भी कुरान के तरीके पर चले, पहले अल्लाह का हकीकी नाम लेकर आए अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अल्लाह की चार सिफात लेकर आए अल मलिक अल जब्बार अल वाहिद अल कहार। और फिर क्या फरमाते हैं? फिर गवाही को जिक्र किया, और ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खुतबा मसनूना वगैरह कहते तो उसके अंदर शहादतें था, वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, ला शरीका लहू, उसका कोई शरीक नहीं, रब्बुस समावाति वल अर्दी, आसमानों का रब है, जमीन का रब है, वमा बैनहुमा, और जो कुछ उनके दरमियान है, जो कुछ आसमानों जमीन के दरमियान है अल्लाह उनका रब है, अल अजीजुल गफ्फार, वो जबरदस्त है, गालिब है, अल गफ्फार, बहुत मुआफ करने वाला है। तो देखिए कितने प्यारे अल्फाज लेकर आए शुरू के खुतबे में। चलिए आपसे एक सवाल है, देखते हैं आप में से कौन इसके जवाब तक पहुंचते हैं। चैट के अंदर आप लोग जवाब दे सकते हैं, पहले 3 दुरुस्त जवाब देने वालों का नाम लिया जाएगा, या फिर आप कमेंट्स के अंदर जवाब दे सकते हैं। सवाल ये है कि ये जो खुतबा जिक्र हुआ
अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर अल अजीजुल गफ्फार तक। बताइए तौहीद के इतबार से इस खुतबे में क्या खास बात है? ठीक है जी, सोच कर जवाब दीजिए। और फिर क्या फरमाते हैं इमाम साहब? पढ़ रहे थे तो दोबारा आगाज करते हैं मुकद्दमे से। अल्लाहु अकबर। तो मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि इमाम साहब ने जो शुरू के अंदर खुतबा जिक्र किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल मलिकिल जब्बार अलवाहिदिल कहार, इसके अंदर एक खास बात है, और वो खास बात ये है कि इस खुतबे में तौहीद के एतबार से, तौहीद की तीनों किस्में जिक्र हैं। देखिए तौहीद की आप तीन किस्में कहते हैं ना, तौहीद उलूहियत के इबादत अल्लाह के लिए है, तौहीद रुबूबियत के वो अल्लाह ही पैदा करने वाला और मालिक है और राजिक है, और तौहीद अस्मा और सिफात के कुरान और सुन्नत के अंदर जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के अस्मा और सिफात आई हैं उन पर ईमान लाया जाए। तो इस खुतबे के अंदर देखिए अल्लाह के अस्मा और सिफात भी हैं, अल मलिक अल जब्बार अल वाहिद अल कहार अल अजीज अल गफ्फार, छह अल्लाह के सिफाती नाम, और रब्बुस समावाति वल अर्द, ये भी अल्लाह का सिफाती नाम। और इस खुतबे के अंदर अल्लाह की तौहीदी अलूहियत है कि वो अल्लाह एक अकेला इबादत के लायक है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु, और तौहीदे रुबूबियत है, रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा। अल्लाहु अकबर। तो देखिए ये उलमाए किराम फुकहा मतलब कितनी गहराई में जाकर वो सोचते हैं कि खुतबा भी ऐसा मुंतखब किया जिसके अंदर तौहीद की तीनों किस्में पाई जा रही हैं। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम के वसल्लल्लाहु अल्लाह दुरूद भेजे अलन नबी मुस्तफा मुख्तार, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कि मुस्तफा मुख्तार हैं। मुस्तफा मुख्तार ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो सिफात हैं और दोनों का एक ही मतलब है, और इसका मतलब है चुनीदा, शुमार यानी चुना गया, सिलेक्टेड, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अपनी रिसालत के लिए चुन लिया। अल्लाहु अकबर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी एक सिफाती नाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तफा थे। क्या मतलब? मतलब अल्लाह के चुनीदा थे, अल्लाह ने आपको चुन लिया था। अल मुख्तार, मुख्तार का मतलब भी चुने हुए। वअला आलिही, और आपकी आल पर, तो आल से कौन मुराद है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज उम्महातुल मुमिनीन, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद, और इसी तरह आले अबू तालिब, आले अब्बास, आले जाफर, आले हारिस, ये तमाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के लोग ये आल कहलाते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वालों पर, आपकी आल पर भी दुरूदो सलाम हो। वसहबिहिल अखियार, और आपके सहाबा पर अखियार, जो कि खैर उनसे अखियार है, जो कि बेहतरीन लोग थे, आपके सहाबा जो कि बेहतरीन लोग थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन सहाबा किराम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत के लिए चुन लिया था। अब इमाम अब्दुल गनी साहब फरमाते हैं अम्मा बाद, इसके बाद फइन्ना बादा इख्वानी, मेरे बाज भाइयों ने सालनी, मुझसे पूछा, मुझसे सवाल किया, मुझसे ये मुतालबा किया कि इख्तिसार जुमलत मिन अहदीस अल अहकाम, कि अहकाम की अहदीस को मैं जमा करूं। बाज मेरे भाइयों ने मुझसे कहा कि मैं अहकाम की अहदीस को जमा करूं। तो आपके इल्म में है कि जो पिछले जमानों के लोग होते थे ना, वो असल में उलमा से काम लिया करते थे, उलमा से का, और उलमा को मसरूफ रखा करें। आपको भी यही नसीहत है कि उलमा से काम लिया करें। कोई आलिम है, उनसे रिक्वेस्ट करें, आपकी मस्जिद से मुताल्लिक है, कि आप हमें फुला किताब पढ़ाइए। क्योंकि देखिए इसके अंदर जो हमारे पिछले नेक लोग गुजरे हैं हमारी उम्मत के, उनकी इक्तिदा भी है, क्योंकि वो भी उलमा से आकर कहा करते कि फुला मौजू पर एक छोटी सी किताब लिख दीजिए, फुला मौजू पे हदीस को जमा कर दीजिए, या फुला किताब हमें सुना दीजिए, पढ़ा दीजिए। कितनी प्यारी ये रविश है। तो
इमाम अब्दुल गनी साहब क्या फरमाते हैं, मेरे बाज भाइयों ने, और यकीनन इससे मुराद दीन के भाई हैं, बाज लोगों ने, बाज भाइयों ने मुझसे ये मुतालबा किया कि मैं अहकाम की अहादीस को जमा करूं। तो इससे हमें यह पता चल गया कि हमारी इस किताब के अंदर सिर्फ और सिर्फ अहकाम की अहादीस है। मतलब क्या इसके अंदर फजाइल की अहादीस भी है? नहीं। उमदतुल अहकाम में, जैसा कि नाम से भी वाजे है, उमदतुल अहकाम, इसके अंदर सिर्फ अहकाम और मसाइल की अहादीस है। अच्छा, नंबर दो, कौन सी अहादीस, किस किताब से? क्योंकि देखिए, ये छठी सदी हिजरी के आलिम है इमाम अब्दुल गनी अल मकदसी रहिमहुल्ला, छठी सदी हिजरी। तो मतलब उस दौर में सही बुखारी भी लिखी जा चुकी है, सही मुस्लिम भी मौजूद है, सुनन अबी दाऊद, सुनन निसाई, सुनन तिर्मिजी, सुनन इब्ने माजा, मुसनद अहमद, मोता इमाम मालिक, हदीस की दीगर बड़ी बड़ी किताबें, तकरीबन तमाम बड़ी किताबें उस दौर से पहले दूसरी तीसरी चौथी सदी हिजरी में लिखी जा चुकी हैं। तो फिर क्या जरूरत थी इस किताब को लिखने की? सोचिए, क्या जरूरत थी, समझिए। तो इमाम साहब ने कहा, बाज लोगों ने मुझसे कहा कि एक तो यह है कि मैं अहकाम की अहदीस को जमा करूं। तो ये जो किताबें हैं, एक तो ये बहुत तवील हैं और इनके अंदर तमाम अहदीस हैं, फजाइल की अहदीस भी है, अकायद की अहदीस भी है, ईमानियात की भी है, हर तरह की अहदीस है, लेकिन इस किताब में सिर्फ अहकाम की अहदीस है। अच्छा, कौन सी? मिम्मत तफक अलैहिल इमामान, वो हदीस जिन पर दोनों इमामों का इत्तिफाक है, अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम मल बुखारी व मुस्लिम इब्न हज्जाज रहमतुल्लाह अलैहि। मैं सिर्फ इस किताब में इन दोनों इमामों की अहदीस को जमा करूं, हर वो हदीस जिन पर इन दोनों इमामों का इत्तिफाक है, इमाम बुखारी रहिमहुल्ला और इमाम मुस्लिम रहिमहुल्ला। तो क्या पता चला कि हमारी इस किताब उमदतुल अहकाम में सिर्फ और सिर्फ सही बुखारी मुस्लिम की अहादीस है। अल्लाह अकबर। मतलब किसी भी हदीस के बारे में हमें यह देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि यह सही है या ज़ईफ है, क्योंकि सही बुखारी और मुस्लिम की तमाम अहादीस सही हैं। उम्मत के उलमा फुकहा का इस चीज पर इजमा है, इत्तिफाक है कि बुखारी मुस्लिम के अंदर तमाम अहादीस सही है। तो इमाम साहब से जब यह सवाल हुआ के अहकाम की अहादीस को जमा करें जो सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर हैं, तो उन्होंने क्या किया, कहते हैं फअजबतुहु इला सुआलिही, तो मैंने उनके सवाल को पूरा किया, रजा अल मनफअति बिही, इस उम्मीद से कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस किताब को नफे वाला बना दे, अल्लाह इस किताब के जरिए फायदा पहुंचाए किसी को। और फिर दुआ दे रहे हैं, दुआ सुनिए कितनी प्यारी दुआ है। और जरा ये शऊर करें ना कि आज से 800 साल पहले इमाम अब्दुल गनी अल मकदसी रहिमहुल्ला दमिश्क के अंदर या फिर बगदाद के अंदर, मिस्र के अंदर बैठकर ये किताब लिख रहे हैं और अंदर ये दुआ लिख रहे हैं, व असअलुल्लाह, मैं अल्लाह से ये सवाल करता हूं, अयनफअना बिही, कि अल्लाह इस किताब के जरिए हमें फायदा दे, व मन कतबहु, और जो इसको लिखे, औ समीअहु, या जो इसको सुने, अल्लाह उनकी दुआ को कबूल करे और अल्लाह हम गुनाहगारों को भी इनमें से बना दे। मैं अल्लाह से ये सवाल करता हूं कि अल्लाह इस किताब के जरिए फायदा दे, जो इसको लिखे, जो इसको सुने, औ हाफिज़हु, और जो इसको याद करे, औ नज़रा फीही, या जो इसको देखे, अल्लाह इस किताब के देखने वालों को भी फायदा दे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझ तालिबे इल्म को भी ये तौफीक अता की कि अल्हम्दुलिल्लाह 2009 में मैंने इस किताब को मुकम्मल हिफ्ज किया था, याद किया था। तब मुझे नहीं पता था कि 2009 के बाद 2023 में अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे ये तौफीक अता करेगा कि मैं इस किताब को पढ़ाऊंगा भी। अल्लाह मेरे वालदैन उसाज़ा किराम की तरफ से अपनी बारगाह के अंदर इसको कबूल व मंजूर फरमाए, और इमाम अब्दुल गनी अल मकदसी रहिमहुल्ला की इस दुआ को अल्लाह कबूल करे कि मैं अल्लाह से यह सवाल करता हूँ कि अल्लाह इस किताब के जरिए फायदा दे हमें, और जो इसको लिखे,
जो इसको सुने, जो इसको याद करे, जो इसको देखे। वह अयजअलहू खालिसन लिवजहिल करीम, और अल्लाह इसको खालिस अपनी रिजा के लिए कर दे। मुजिबन लिल फौजी लदई, मुजिबन लिल फौजी लदई, अल्लाह के पास कामयाबी को वाजिब कराने वाली हो जाए ये किताब। मतलब ये कामयाबी को लाजिम करने वाली किताब, मतलब इस किताब के जरिए अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता कर दे। फइन्नहू हस्बुना व निअमल वकील, क्योंकि बेशक वो अल्लाह हमें काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। तो इस किताब की एक एक हदीस को पढ़ते हुए इमाम अब्दुल गनी अल मक़दसी रहिमहुल्लाह की दुआ को जहन में रखिएगा कि अल्लाह इस किताब के जरिए हमें फायदा दे, जो इसको लिखे उसे फायदा दे, जो इसको सुने अल्लाह उसको फायदा दे, जो इसको याद करे अल्लाह उसको फायदा दे, जो इस किताब में देखे अल्लाह उसको फायदा दे। अल्लाह हु अकबर। तो चलिए जी, इस किताब की बकायदा पहली हदीस की तरफ चलते हैं। इमाम साहब फरमाते हैं, सबसे पहली हदीस इस किताब के अंदर, उन्होंने किताब का जो उन्वान रखा वो है किताब उत्तहारा, मतलब अपनी किताब उमदतुल अहकाम के अंदर जो सबसे पहला उन्होंने चैप्टर कायम किया। देखिए, हदीस की किताबों के अंदर मुख्तलिफ अबवाब हैं, मुख्तलिफ कुतब हैं, मुख्तलिफ चैप्टर्स हैं, और अक्सर जो किताबें हैं ना अहदीस की, उन्होंने अपनी कुतब का आगाज किताबु तहारा से किया, तहारत के चैप्टर से। वजह क्या है? मतलब आप कह सकते हैं ना कि उन्होंने तौहीद से क्यों नहीं आगाज किया अपनी किताब का, उन्होंने अकाइद से क्यों नहीं आगाज किया, शहादतैन से आगाज करते, क्योंकि दीन इस्लाम में शहादतैन है इस्लाम कबूल करने के लिए। अक्सर आइम्मा ने अपनी किताबों का आगाज किससे किया? किताब तहारा। वजह यह है कि असल में इस्लाम कबूल करने से पहले भी तहारत जरूरी है, नमाज से पहले तहारत, रोजे से पहले तहारत, तहारत ये लाजमी है। अल्लाह हू अकबर। रोजे से पहले मतलब कि तमाम इबादात बंदा तभी करेगा जब वो इस्लाम में दाखिल होगा, और इस्लाम में तभी दाखिल होगा जब वो गुसल करेगा, वो पाक साफ होगा। तो ये मकसद है किताबु तहारा को शुरू में लाने का। और दूसरा ये मकसद भी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अत्तुहुरु शत्रुल ईमान, तहारत निस्फ ईमान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? तहारत निस्फ ईमान है। तो पता चला आधा ईमान ये तहारत है। तहारत दो तरह की होती है, नोट कीजिए, तहारत दो तरह की होती है, एक जाहिरी तहारत और एक बातनी तहारत। जाहिरी तहारत मतलब वुजू करना, गुसल करना, नहाना, लिबास को, जिस्म को, रहन सहन को पाक साफ रखना, ये जाहिरी तहारत है। दूसरी होती है बातनी तहारत, जो दिखाई नहीं देती। और ये कौन सी तहारत है जो दिखाई नहीं देती? ये तहारत है बेसिकली जो दिल का पाक साफ होना, गुनाहों से पाक साफ होना, दूसरे मुसलमानों के लिए दिल का पाक साफ होना। समझा गई ना? तो ये दोनों तरह की तहारतें बहुत जरूरी हैं। तो पहली हदीस हम पढ़ते हैं हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की। कहते हैं समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, फरमा रहे थे इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार तो बस नियतों पर है। बिन्निया व फी रिवायतिन बिन्नियात, एक हदीस के अंदर वाहिद का लफ्ज है बिन्निया, और एक रिवायत के अंदर जमा के अल्फाज है बिन्नियात। यानी उलमाए किराम का ये तरीका कार है कि जब हदीस को जिक्र करते हैं तो अगर किसी दूसरी हदीस में कोई लफ्ज का फर्क है तो वो फी रिवायतिन कहकर वो दूसरे अल्फाज को भी जिक्र कर देते हैं। तो हदीस तो ये है इन्नमल अमालु बिन्निया, लेकिन दूसरी हदीस के अंदर जमा के लफ्ज है नियात। पहले तर्जमा सुन लीजिए, फिर शरा की तरफ आते हैं। वो इन्नमल कुल्लि इमरी इम्मानवा, हर बंदे को वो मिलेगा जो उसने नियत की। फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही,
तो जिसकी हिजरत हुई अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, फहिजरत हुई अल्लाह व रसूल ही, तो उसकी हिजरत है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ। वमन कानत हिजरत हुई दुनिया, और जिसकी हिजरत हुई दुनिया की तरफ, युसीबुहा जिस दुनिया को वो हासिल करे, अविमरातिन या किसी औरत के लिए, यतजव्वजुहा जिससे वो शादी करे, फहिजरतुहु इला मा हाजरा इलैही, तो फिर उसकी हिजरत उसी की तरफ है जिसकी तरफ उसने हिजरत की। अब हदीस को समझिए, हदीस को रिवायत करने वाले कौन है? हजरत उमर बिन खत्ताब, मुसलमानों के दूसरे खलीफा, खलीफा राशिद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चार खुलफाए राशिदीन है उनमें से दूसरे नंबर पर आने वाले, जिनकी कुनियत है अबू हफ्स और जिनका लकब है अल फारूक, बेहतरीन आदिल किस्म के खलीफा थे, जिनके जमाने खिलाफत में एक बड़ी बड़ा जो जमीन का इलाका था वो मुस्लिम सल्तनत के जेरे ताबे आता है, मदीना मुनवरा के ताबे था। तो आपकी ये हदीस, अच्छा अब सवाल ये पैदा होता है कि देखिए किताब का उन्वान है किताबु तहारा, हदीस ला रहे हैं आमाल का दारोमदार नियतों पर है, तो इस हदीस का इस किताब से क्या ताल्लुक हुआ? उलमाए किराम का ये तरीकाकार है, बहुत से आइमा जिनमें से इमाम बुखारी भी शामिल हैं, कि उन्होंने अपनी किताब का आगाज इस हदीस से किया, इन्नमल अमालु बिन्नियात या इन्नमल अमालु बिन्निया, ताकि दीन का इल्म हासिल करने वाले इल्म हासिल करने से पहले अपनी नियत को खालिस कर ले, बिल्कुल उनकी नियत खालिस हो जाए कि हमने एक अल्लाह की रजा के लिए दीन के इल्म को हासिल करना है। इन नमा को अरबी में कहते हैं कलमा हसर, कि मतलब अब जो बात आ रही है ना असल में ये बात है, इसके अलावा कोई बात नहीं, बात ये है, बात तो बस ये है कि आमाल नियतों का नाम है। वही नमाली कुल्ली मेरी मानवा, हर शख्स को वो मिलेगा जो उसने नियत की, हर शख्स के लिए वो है जो उसने नियत की। अब जिसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हुई, उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ है। अब देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज क्यों कहे? एक वाकया पेश आया जो सीरत की अक्सर किताबों में है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक शख्स था जिसका नाम, नाम तो नहीं, उसका एक लकब आया है, उसका एक वसफ आया है जिसको कहा गया है मुहाजिरु उम्मे कैस, एक औरत ही उम्मे कैस, इससे एक शख्स को मोहब्बत हो गई। अब इस औरत ने मदीना मुनवरा की तरफ हिजरत की, तो ये शख्स भी फौरन हिजरत करने पर तैयार हो गया। हिजरत का मकसद अल्लाह की रजा मतलूब नहीं था, बल्कि हिजरत का मकसद था इस औरत से निकाह करना, इसके पीछे हिजरत करना। तो गोया कि इस हदीस के वरूद का क्या मकसद है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल के लिए हुई तो उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल के लिए, और जिसकी हिजरत दुनिया के लिए हुई, दुनियावी फायदे के लिए या किसी औरत के लिए हुई, तो फिर फहिजरत हुई ला महाजरा इलैही, उसकी हिजरत उसी की तरफ है जिसके लिए उसने हिजरत की। तो अब अगर किसी शख्स ने किसी औरत के लिए हिजरत की तो ठीक है, उसका मकसद निकाह था, वो निकाह कर ले, अपने मकसद का हुसूल, उसका मकसद कोई अल्लाह की रजा तो नहीं था। तो याद रखिएगा ये हदीस एक बड़ी बुनियादी हदीस है। बाज़ उलमा से ये पूछा गया कि अगर आप बताएं पूरी की पूरी शरीयत इस्लामिया का दारोमदार तीन या चार हदीस पर हो तो वो कौन सी तीन या चार हदीस होंगी? सबसे पहले नंबर पर उन्होंने कहा, जिनमें इमाम अबू दाऊद भी शामिल है जिनकी किताब सुनन अबी दाऊद है, उन्होंने कहा सबसे पहली हदीस जिस पर दीने इस्लाम की इमारत खड़ी है वो है इन्नमल अमालु बिन्नियात, क्योंकि तमाम इबादतों का, तमाम मुआमलात का दारोमदार इस हदीस पर है कि अमाल का दारोमदार नियतों पर है, जिस बंदे की जो नियत है वो उसके अमल का अजर व सवाब है। याद रखिएगा एक सफ में खड़े सात दो शख्स
नमाज अदा करने वालों को अजर और सवाब बराबर नहीं है। क्यों? क्योंकि दोनों की अपनी अपनी नीयत है, जिसकी नीयत जितनी खालिस है उतना उसके लिए अजर है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमा दिया, लिकुल्लि इम्रिन मा नवा, हर बंदे के लिए वो है जो उसकी ने जिसकी उसने नीयत की। तो ये मकसद है किताबों के शुरू में इस हदीस को लाने का। बाज उलमा ने तो यहां तक कहा कि अगर मैं फिक की 100 किताबें लिखूं तो 100 की 100 किताबों की इब्तिदा इस हदीस से करूंगा, ये इतनी जरूरी हदीस है। चलते हैं जी इस किताब की दूसरी हदीस की तरफ, जो कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला की रिवायत है। हजरत अबू हुरैरा आपके इल्म में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस को कसरत के साथ सबसे ज्यादा रिवायत करने वाले सहाबी, 5000 से ज्यादा हदीस को रिवायत करने वाले सहाबी, कहते हैं कि قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, لا يقبل الله صلاة أحدكم, नहीं अल्लाह कबूल करता तुम में से किसी एक की नमाज को, اذا احدث, जब वो बेवजू हो जाए, कब तक अल्लाह कबूल नहीं करता, हत्ता यतवद्दा, यहां तक कि वो वुजू ना कर ले। तो याद रखिएगा, इससे ये पता चला कि वुजू करना ये नमाज की शर्त है, नमाज के लिए शर्त है वुजू करना। और शर्त का मतलब ये होता है कि जब तक वो शर्त नहीं पाई जा रही वो अमल भी नहीं पाया जाएगा। बोले जब तक वो शर्त नहीं पाई जा रही वो अमल भी, मसलन अगर किसी का वुजू नहीं है तो मतलब उसकी नमाज भी नहीं है। बाकी नमाज की शुरूत कौन सी है, किबले की तरफ रुख करना, जिस्म लिबास का पाक साफ होना, नमाज के वक्त का दाखिल होना, ये सब नमाज की शुरूत है। मतलब किसी ने अगर जोहर की नमाज जोहर के नमाज से वक्त दाखिल होने से पहले ही पढ़ ली, उसकी नमाज नहीं हुई, क्योंकि शर्त ही नहीं पाई जा रही। शर्त वो होती है कि जब पाई जाए तो इबादत पाई जाती है, अगर वुजू है तो नमाज है, और अगर नहीं पाई जा रही तो इबादत भी नहीं है, वुजू नहीं है तो नमाज भी नहीं है। इस हदीस से हमें पता चला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तुम्हें से किसी एक की नमाज को कबूल नहीं करता जब वो बेवुजू हो जाए, यहां तक कि वो वुजू करे। अहदथा का मतलब बेवुजू हो जाए, और बेवुजू इंसान कैसे होता है, अल्लाह ने जो दो रस्ते इंसान के जिस्म में बनाए, उन रास्तों से जब कुछ निकलता है तो इंसान वुजू होता है, बेवुजू होता है। या फिर जो दीगर नवाकिज़े वुजू है, वुजू को तोड़ देने वाली चीजें, शर्मगाह का छूना, या फिर बाज़ हदीस के मुताबिक ऊंट के गोश्त का खाना, ये सब चीजें इंसान को बेवुजू कर देती। जब बंदा बेवुजू हो जाए तो अल्लाह उस वक्त तक नमाज कबूल नहीं करता जब तक कि वो वुजू ना करे। और वुजू किसको कहते हैं, शरीयत इस्लामिया में वुजू कहते हैं जिस्म के 4 आजा को धोना, चेहरे को धोना और कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, ये चेहरे को धोना में आ जाएगा। हाथ कोहनियों समेत धोना, सर का मसा करना और पांव टखनों समेत धोना, ये कहलाता है वुजू। तीसरी हदीस की तरफ चलते हैं जी हमारी इस किताब के अंदर। अन अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने लास, आस के आगे ये या गलती से है, टाइपिंग की गलती है, असल में है अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस, स्वाद के बाद या नहीं है। वो अबी हुरैरा व आयशा रदियल्लाहु अन्हुम, तीन सहाबा इस हदीस को रिवायत करते हैं, कौन कौन से, हजरत अब्दुल्लाह बिन अम्र, हजरत अबू हुरैरा और हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हु। और तीनों ही वो सहाबी हैं जो कसरत के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस को रिवायत करने वाले। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वैलुन लिल आकाब मिनन नार, हलाकत है एड़ियों के लिए आग से, आग की हलाकत है, आग का अजाब है एड़ियों के लिए। क्या मतलब जी एड़ियों के लिए, असल में इस हदीस की एक वजह है। अच्छा ये नोट भी कर लीजिए अपने पास, जैसे कुरान मजीद का शान नुजूल होता है, सबब नुजूल होता है, इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस का क्या होता है, सबब वरूद, कि ये हदीस क्यों आई, ये हदीस वारिद क्यों हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये क्यों इरशाद फरमाया।
जैसे कि हमने पहली हदीस में पढ़ा कि जिसकी हिजरत किसी औरत की वजह से हुई, क्यों फरमाया? क्योंकि एक शख्स था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये क्यों फरमाया कि एड़ियों के लिए हलाकत है आग की? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा असर की नमाज का वक्त था, बाद सहाबाए किराम को देखा कि वो जल्दी जल्दी वुजू कर रहे हैं जमात में शामिल होने के लिए और पांव को अच्छी तरह से नहीं धो रहे, तो उनकी एड़ियां खुश्क है। वुजू कर चुके हैं लेकिन पांव की एड़ियां खुश्क है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, ये जो एड़ियां है ना, मतलब खुश्क एड़ियां, ये जो तुमने पांव धोते हुए अच्छी तरह नहीं धोई, इनके लिए आग का अजाब है। तो हदीस से क्या पता चला कि वुजू के अंदर आजाए वुजू को धोना यह लाजिम है, और किसी चीज को, किसी आजा को खुश्क छोड़ देना यह कबीरा गुनाह है। क्योंकि याद रखिएगा, शरीयत इस्लामिया में हर वो अमल जिस पर शरीयत ने कोई सजा मुकर्रर की है वो कबीरा गुनाह कहलाएगी। तो अब चूंकि इस अमल पर वाइल है, आग के लफ्ज आए, तो ये कबीरा गुनाह कहलाएगा। इस्बागुल वुजू, वुजू को अच्छी तरह से किया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अस्बिगिल वुजूआ, वुजू को अच्छी तरह से करो। और वुजू को अच्छी तरह से करना क्या होता है जी? वुजू को अच्छी तरह से करना यह होता है कि इंसान वुजू के तमाम अज़ा को अच्छी तरह से धोए, कोई उसकी जगह खुश्क ना रहे, कोई उसका उज़्व खुश्क ना रहे। अब चलते हैं जी चौथी हदीस के अंदर, और यह भी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा तवद्दअ अहदुकुम, जब तुम में से कोई एक वुजू करे, फलयजअल फी अनफिही माअन, तो वो अपने नाक में पानी डाले। जब तुम में से कोई एक वुजू करे तो अपने नाक में क्या करे? पानी डाले। सुम लियस्तन, फिर नाक को जाड़े। इस्तनसरा यस्तनसिरु का मतलब क्या होता है? नाक को जाड़ना, मतलब उस पानी को निकालना। तो इस हदीस से क्या पता चल गया कि देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दे रहे हैं, अमर दे रहे हैं। तो इसी से बाज़ उलमाए किराम ने कहा कि कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, नाक को जाड़ना, यह भी वुजू में लाजमी है। क्योंकि ये कुरान मजीद में जो हुक्म है ना, फक्सिलू वुजू हकुम, जब तुम वुजू का इरादा करो, नमाज का इरादा करो, नमाज के लिए खड़े होने लगो, तो अपने चेहरों को धो लो। तो कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, नाक को जाड़ना, ये सब चेहरे के धोने में आ जाता है। तो पता चला इसका धोना भी लाजमी है, इसका धोना भी वाजिब है। ठीक है ना, बात दो जो ये करते हैं ना कि जी कुल्ली करना या नाक में पानी डालना या नाक का जाड़ना, चले ये तो सुन्नत है, नहीं सुन्नत नहीं, ये भी लाजिम है, ये भी वाजिब है। क्योंकि कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, ये सारी चीजें आती हैं किस में से? फक्सिलु वुजू हकुम में से। बोले फक्सिलु वुजू हकुम में इनका शुमार होता है। अब फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, वो मन इस्तजमरा फल यूतिर, और जो स्तंजा वगैरह करें, कजाए हाजत के बाद जो स्तंजा वगैरह किए जाते हैं, जो स्तंजा वगैरह करे, फल यूतिर, तो वो ताक करे। क्या मतलब? मतलब अगर कोई मट्टी का डेला वगैरह या कपड़ा वगैरह यूज करे तो ताक तादाद में इस्तेमाल करे। दीगर अहदीस से पता चला कि कम अज कम जो तादाद है वो तीन है, फिर अगर ज्यादा करना है तो चार ना करे बल्कि पांच कर ले, छह ना करे बल्कि सात कर ले। ठीक है जी, तो देखिए ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अंदर बाज़ औक़ात एक हदीस में तीन तीन चार चार मसाइल एक साथ होते हैं। तो पहला मसला पता चला कि जब कोई वुजू करे तो नाक में पानी डाले भी और नाक को जाड़े भी, और इस्तंजा करे तो ताक तादाद में करे। और याद रखिएगा, ये मट्टी या कपड़ा वगैरह इस्तेमाल करने के साथ है, अगर कोई पानी इस्तेमाल करते हैं तो उसके लिए ताक तादाद जरूरी नहीं है, पानी को बस बहाया जाएगा। और फिर आगे क्या फरमाया, वइदस्तैकदा अहदुकुम, और जब तुम में से कोई एक जागे, मिन नौम ही अपनी नींद से, फलयग्सिल यदैही, तो अपने हाथों को धो ले। जब नींद से जागे तो अपने हाथों को धो ले। नींद से क्या मुराद है?
दुरुस्त बात यह है कि रात की नींद हो या दिन की नींद हो, दिन या रात की नींद हो, जब भी कोई जागे तो अपने हाथों को धो ले, कबला युद्ध खिला हुमा फिल इना, इससे पहले कि उन्हें बर्तन में दाखिल करें, बर्तन में दाखिल करने से पहले अपने हाथों को धो ले। क्योंकि पहले जमाने में ऐसे होता था, जब जो हमारे यहां ये नल वगैरह होते हैं ये नहीं होते थे, तो क्या होता था पहले जमाने के अंदर, एक बड़ा बर्तन था घर होता था घर के अंदर जिसमें पानी जमा होता था, फिर किसी छोटे बर्तन से उसमें पानी लेकर फिर छोटे बर्तन में या बड़े बर्तन से ही हाथ उसमें डालकर पानी को हाथों पर चेहरे पर बहाया जाता था। तो किसी बर्तन में हाथ डालने से पहले हाथों को धो ले, बर्तन बर्तन को उंडेल कर हाथों को धो ले। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजह भी बयान फरमा दी कि क्यों, फरमाया फइन अहदकुम ला यदरी, तुम में से कोई एक नहीं जानता, अइन बातत यदुहु, कि उसके हाथ ने कहां रात गुजारी, नींद के अंदर उसका हाथ कहां कहां टच हुआ, कहां कहां लगा। नींद में तो इंसान को नहीं पता चलता, क्योंकि नींद को तो मौत की एक सूरत कहा गया है। आप जब नींद से उठते हैं तो क्या दुआ पढ़ते हैं, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिस अल्लाह ने हमें जिंदा किया। तो नींद तो मौत जैसी है, इंसान को नहीं पता होता, तो इसलिए शायद कि उसके हाथ के साथ कोई नजासत वगैरह लग गई हो तो उसे चाहिए बर्तन में हाथ ना डाले, पहले अपने हाथों को धो ले। तो शरीयत इस्लामिया में किस कदर तहारत का इंतजाम किया गया, वफी लफ्ज़ मुस्लिमीन, ये जो पिछले अल्फाज थे ना ये सही बुखारी के थे, सही मुस्लिम के अंदर क्या है, फरमाया फल यस तंशिक बिमिन खरेही मिनलमा, इस्तिंशाक होता है नाक में पानी दाखिल करना, तो वो अपने दोनों दोनों नथनों में, मिन खरी कहते हैं ये जो नाक की हड्डी होती है, दोनों तरफ नाक की हड्डियों में पानी को दाखिल करें। वफी लफ्ज़ और एक लफ्ज हदीस के अंदर ये है कि मन तवका जो वुदू करे फल यस्तंशिक, वो नाक में पानी दाखिल करे, जो वुजू करे वो नाक में पानी दाखिल करे। चलिए जी पांचवी हदीस की तरफ चलते हैं, और ये भी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यबुलन्ना अहदुकुम फिल माई दाइमी, कोई हरगिज पिशाब ना करे, आअज़्ज़कुमुल्लाह, कजाए हाजत ना करे खड़े पानी में, फिल माई दाइमी, एक खड़ा पानी होता है, मतलब पुराने वक्तों में घरों के करीब होज वगैरह होते थे और आजकल भी बाज जगह पर होते हैं, एक जगह पानी खड़ा होता है, बाज लोग भी उसको इस्तेमाल करते हैं या दीगर जानवर वगैरह उसको इस्तेमाल करते हैं, तो ये जो खड़ा पानी है ना इसके अंदर कजाए हाजत ना करें। अल्लज़ी ला यजरी, जो पानी चलता नहीं है, सुम्मा यख्तसिलु मिन, फिर उससे गुसल करें। क्या मतलब, मतलब अगर उसके अंदर कजाए हाजत वगैरह करेगा तो फिर एक वक्त आएगा कि उसे गुसल वगैरह करने की भी जरूरत पेश आ सकती है, बोले एक वक्त आएगा उसे गुसल वगैरह करने की जरूरत भी पेश आ सकती है। और बाज ने इसका क्या तर्जमा किया कि हरगिज कजाए हाजत ना करे, सुम्मा यख्तसिलु मिन, फिर वो उससे गुसल भी कर सकता है। वफी रिवायत लिमुस्लिमीन, और मुस्लिम की रिवायत में क्या अल्फाज हैं इस मौजू से मुतल्लिक हदीस में, फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला यख्तसिल अहदुकुम, कोई हरगिज गुसल ना करे तुम में से, फिल मा इदाइमी, खड़े पानी में, वह हुआ जुनूबन, इस हाल में कि वह जुम्बी हो, जनाबत की हालत में कोई खड़े पानी में गुसल ना करे, क्योंकि जनाबत की हालत में, जनाबत की वो हालत जब इंसान हम बिस्तरी वगैरह करता है या उसे इहतलाम वगैरह होता है उस पर गुसल का करना वाजिब हो जाता है, उसको कहते हैं जुम्बी शख्स। तो जनाबत की हालत में, मगर मतलब कि अगर किसी ने फर्जी गुसल करना है तो उसे चाहिए खड़े पानी में ना करे, क्योंकि ऐसे गुसल के अंदर जिस्म के साथ
नजासत वगैरह लगी होती है तो वो खड़े पानी में गुसल करेगा तो जाहिर बात है वो खड़ा पानी भी नजस हो जाएगा, गंदा हो सकता है, इस वजह से ये काम ना करे। और देखिए इसके अंदर यकीनन मुसलमानों के लिए भी तकलीफ है तो शरीयत इस्लामिया ने इसे मना कर दिया। छठी हदीस की तरफ चलते हैं, बड़ी मशहूर और मारूफ हदीस, और ये भी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की ही रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा शरीब अल कल्बु फी इनाई अहदिकुम फल यग्सिलहु सबअन, जब कुत्ता पानी पी ले, अअज़कुमुल्लाह, जब कोई कुत्ता वगैरह पानी पी ले, फी इनाई अहदिकुम, तुम में से किसी एक के बर्तन में, फल यग्सिलहु सबअन, तो उसे चाहिए कि वो 7 मरतबा उसे धो, उस बर्तन को 7 मरतबा धो ले। वाली मुस्लिमीन, और मुस्लिम की हदीस में क्या अल्फाज है जी, मुस्लिम की हदीस में अल्फाज हैं, ऊला हुन नबी तुराब, पहली मरतबा मट्टी के साथ धो ले। मुस्लिम की हदीस में क्या अल्फाज है कि पहली मरतबा मट्टी के साथ धो ले, कुल मतलब उसने 7 मरतबा धोना है और पहली मरतबा वो क्या करे, मट्टी के साथ धो ले। अगली हदीस भी पढ़ दीजिए, वलहू, और उसी के लिए, मतलब सही मुस्लिम के अंदर ही, फी हदीस अब्दुल्लाह बिन मुगफल, हजरत अब्दुल्लाह बिन मुगफल की रिवायत है, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा वलगल कल्ब फी नाई, जब कुत्ता मुंह डाल दे बर्तन में, फगसिलूहु सबअन, तो 7 मरतबा उसको धो लो, वअफिरूहु सामिनत बितुराब, और 8वीं मरतबा मट्टी डाल दो। तो ये दोनों तरह के हदीस अल्फाज मिलते हैं कि 7 मरतबा धोना है, पहली मरतबा मट्टी के साथ धो लीजिए, या आखिरी मरतबा मतलब 7वीं मरतबा मट्टी के साथ धो लीजिए। अलबत्ता ये जो सामिना के अल्फाज है ये दुरुस्त नहीं है, सही रिवायात के अंदर इन अल्फाज को शाज कहते हैं, इसके मुकाबले में जो अक्सर अहदीस के अंदर अल्फाज है ना वो हैं 7 के अल्फाज है। तो कुल 7 मरतबा धोना है, पहली या आखिरी मरतबा मट्टी के साथ। अब आपकी जदीद साइंस आई और जदीद साइंस ने आकर जब इस मौजू पर रिसर्च की तो उन्होंने वो इस नतीजे पर पहुंचे कि वाकईतन जितनी मर्जी मरतबा पानी से बर्तन को धो लीजिए, वो जो कुत्ता वगैरह होता है उसके मुंह से निकलने वाले जरासीम उस बर्तन के अंदर बाकी रहते हैं, यहां तक कि उस बर्तन को मट्टी के साथ ना धोया जाए। और दौरे जदीद के अंदर मट्टी के मुतबादिल जो चीजें हैं, साबुन वगैरह और बाकी चीजें, उनसे भी तहारत हासिल की जा सकती है, अगर मट्टी की जगह उनका भी इस्तेमाल कर लिया जाए तो ये बिल्कुल दुरुस्त है, उनसे भी वो जरासीम वगैरह खत्म करने का सबब बनती है, जैसे कि उलमा फुकाहा ने इस चीज की तरफ इशारा किया। अब देखिए ये जो 7 नंबर और 8 नंबर, ये दोनों हदीसें बिल्कुल एक जैसी हैं, और ये दोनों हदीसें वो हैं 7 नंबर और 8 नंबर के, इसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकम्मल वुजू का तरीका है, 7वीं और 8वीं हदीस में मुकम्मल वुजू का तरीका स्टेप बाय स्टेप। तो इंशाल्लाह आने वाले हफ्ते में, आने वाले फ्राइडे को हम यहीं से अपने दर्स का बकायदा आगाज करेंगे इंशाल्लाह, और फिर अगली अहदीस को भी पढ़ेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तौफीक अता करे, जिन 6 अहदीस को पढ़ा गया आप इनकी दोहराई भी कीजिएगा। अकूल कौली हादा, अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन, वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मदिन वअला आलिही वसहबिही अजमाईन। इंशाअल्लाह आने वाले हफ्ते को दोबारा मुलाकात होगी जुमे के दिन ही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।